क्या शहर पत्थर से नहीं, आवाज से बनाए जा सकते हैं? कुछ प्राचीन सभ्यताओं में निर्माण से पहले जमीन को सुना जाता था। वे पत्थर पर चोट करते, आवाज की गूंज सुनते और पता लगाते कहां जमीन मजबूत है। जहां आवाज साफ और गहरी होती, वहीं मंदिर, किले और शहर बनते। इसे आज की भाषा में कहते हैं अकूस्टिक टेस्टिंग। आज वही काम मशीन्स करती हैं। पुराने लोग सिर्फ बनाते नहीं थे, जमीन की भाषा समझते थे।